अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अमीरुल्लाह गौरी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टॉप हर्बल रेमेडीज पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक बहुत ही बेहतरीन यूनानी मेडिसिन का रिव्यू लेकर आया हूं, जिसका नाम है लहू के सपिस्ता। दोस्तों, यह हमदर्द कंपनी का है, लेकिन दोस्तों मैं आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि लहू के सपिस्ता एक मशहूर क्लासिकल यूनानी मेडिसिन है, जिसे यूनानी की बहुत सारी कंपनियां इसे बनाती हैं, जैसे कि हमदर्द, रेक्स, दहलवी, तिब्बिया कॉलेज, न्यू शमा, सदर और भी बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिसे लहू के सपिस्ता को बनाती हैं। दोस्तों, लहू के सपिस्ता यूनानी के अलावा आयुर्वेद में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। लहू के सपिस्ता के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जिसका इस्तेमाल करके हम स्वस्थ रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो आइए जानते हैं दोस्तों इस लहू के सपिस्ता के फ़ायदे और इसको कैसे इस्तेमाल किया जाए, और इसकी कीमत की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि लहू के सपिस्ता का नुस्खा यानी कि कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, इस लहू के सपिस्ता को सपिस्तान कला, उनाब, पोस्त खसखस, असल ऊस सूस, तुख्म खत्मी, तुख्म खुब्बाजी, बिही दाना, शीरा मगज बादाम, शीरा तुख्म खसखस, कतीरा, सुमक अरबी, रबेसूस, मिश्री और भी बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटियों को मिलाकर इस लहू के सपिस्ता को बनाया जाता है। दोस्तों, लहू के सपिस्ता को ख़ास तौर से सर्दी, खांसी, जुखाम, टांसिल्स और गले की खराश और भी बहुत सारे रोगों के लिए उपयोग किया जाता है। दोस्तों, लहू के सपिस्ता को गले की सूजन और इन्फ्लुएंजा जैसी समस्याओं में इसका इस्तेमाल कराया जाता है। दोस्तों, यह कफ को पतला कर बाहर निकाल देता है, गले को ठीक करता है, गले की सूजन और इन्फेक्शन को भी दूर करता है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि इस लहू के सपिस्ता को 5 से 10 ग्राम अर्क गौजबा या फिर गुनगुने पानी से सुबह शाम लें, या फिर किसी नज़दीकी अपने हकीम या डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, लहू के सपिस्ता की अगर कीमत की बात की जाए तो यह 150 ग्राम की 140 रुपये की है। दोस्तों, अगर आपको ये प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदना है तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस प्रोडक्ट का लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे मेरा हौसला अफजाई हो सके। तो चलिए दोस्तों, बस आज के लिए इतना ही।